ये भाइयों खेत में आए थे और खेत में पेड़े काट दिए हैं बाबू ने। बाबू चला रहा है ट्रैक्टर। कल धान लाग जाएंगे मेरे हिसाब से तो, और अपना जो हम दिखा देंगे। ये क्लिप बनाई है थोड़ी सी देख। 1 किला तो यो तैयार कर दिया भाइयों, और 1 में यो लाग रहे हैं यार। उसमें जुआर वो रखी 1 किले में, वो ट्रैक्टर लाग रहा है भाई अपना। बारिश बढ़िया होगी भैया। अपनी बाइक खड़ी है, खेत में आए थे बाबू पेड़े काटने लग रहा है। वीडियो में बने रही और देख लियो। ले भाई ट्रैक्टर चल रहा है अपना आड़ा। 1 किले में गाड़ मार दी रही, किसी मार दी, और बाबू चलाना रहा भाई। ले देख लो बाबू लाग रहा है। एक बार जाऊँ, कल एक भाई का चोट लग गई थी। आज की क्लिप में दिखाऊंगा ना मैं। वो भाई उड़ा होटल कर रहे ना, दादा की दया। मैंने बताया भी था हफ्ते बड़ो चोट चाट लग गई थी भाई। कल दवाई दुआ ले आया था। एक बार देखो मिलेगा तो उसकी किसी की हालत में के सुधार है, आपने दिखा देंगे और वीडियो में बने रही हो भाई। अरे भाई वो बारिश इसी गच कर दी भगवान ने। लोगों का पानी की कमी हो रही थी, पानी की पूर्ति होगी, सबकी धरती तैयार हो जाओगी भाई। वो बढ़िया बारिश कर रखी है भगवान आज। सुबह से बरसन लग रहा है 2:30-3 बजे थे। पानी देख लो कितनी भरा पड़ा है। आगे तो खेत का न सुबह के घर पे ही थे। आज मैं थोड़ी देर घूम भी आऊँगे, खेत में देखाऊँगे क्या हालत है। ये बयादा पे करता है। और देख लो आप बढ़िया बारिश कर रही कति गो नहीं होंदी एटीट्यूड होंदा आ। जट्टां वाला कम थोड़ा रूड होंदा आ। मारदा आ झूठ करे हेरा फेरियां, छेद उदों जट्टां वाला मूड होंदा आ। ओ जना खना खुद नूं स्टार समझे, पीलू राग विच वेख ली गवाउंदा ओना तो। बैठ के लॉबी च वेखी कंन फड़दे, यार तेरा मोजरा कराउंदा ओना तो। भाई वो आगे बार पूछे हैं किसा कह रहा है भाई का राम है। भाई आराम बता हुआ है कि भाई का राम हो गया है। बढ़िया है भाई का राम हो गया तो ठीक है भाई। ले भाई घर के नाम के लिगड़ गया हूँ। और ये देख लो ये सूरज छिपने का टाइम हो गया है। और आज बारिश बढ़िया हो रही है भाई। मेरे हिसाब से तो टिप टॉप बारिश हो रही है भाई। सबका दाना बढ़िया होगा ये देख लो बस। और अपना घर पे मिलूँगा भाई जा गई वे बाइक उठा दी खेत में। व्यू देख लो, घर पे जाकर मिलूँगा आपने। यहाँ से निकल रही हूँ भाई। भाई सभी को गुड नाइट बोल रहा है। आज का ब्लॉग जैसे भी आप इंजॉय करो। चैनल को सब्सक्राइब करो, कमेंट्स करा करो, लाइक करा करो और शेयर करा करो भाई। अपना बूढ़ा है वीडियो की बात है। सभी को गुड नाइट।